कोलकाता इथे आर जी कार वैद्यकीय महाविद्यालय निवासी डॉक्टर वर झालेल्या बलात्कार आणि त्याच्यानंतर तिची हत्या करण्यात आली या निमित्त डॉक्टरांनी मुद्दे अरळीवर आले आहेत देशाभरातील डॉक्टर संघटना व मेडिकल असोसिएशन मार्फत शनिवारी संप पुकारण्यात आला आहे वसईच्या मेडिकल असोसिएशन तर्फे सकाळी वसंत नगरी सर्कल ते अग्निशमन दल कार्यालय असा मुख मोर्चा काढण्यात आला होता यातील वसईविरातील नालासोपारा परिसरातील शेकडो डॉक्टरांनी सहभाग नोंदवला होता अनेक डॉक्टरांनी हातात निषेध फलक तोंडावर मुखपट्टी बांधून कोलकाता येथील झालेल्या घटनेचा निषेध व्यक्त केला आहे डॉक्टरांवर हे रुग्णांना अहोरात्र सेवा देत देत असताना काम करत असतात मात्र तिथे काम करताना तिथल्या महिला डॉक्टरवर बलात्कार व हत्या असे सारखे घटना घडत असतात तरी आम्ही कसे काम करायचे असे प्रश्न निर्माण होते अस असल्याचे डॉक्टर अर्चना जोशी यांनी सांगितले डॉक्टर महिलावर झालेल्या घटनेची निषेध निश्य, निषार्थ आज आम्ही मुख मोर्चा काढला आहे त्या महिलेला न्याय मिळावा पाहिजे अशी आमची सरकारकडे मागणी आहे असे डॉक्टर संजय मांद्रेकर यांनी सांगितले आहे यातील दोषी आहे त्यांच्यावर कारवाई करून कठोर शिक्षा द्यावी यापुढील असे प्रसंग घडेल घडणार नाही यासाठी डॉक्टरांसाठी सुरक्षा द्यावी असे नालोसोपरा मेडिकल असोसिएशनचे अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश पाटील यांनी सांगितले मात्र असे बलात्कार आणि हत्या डॉक्टरांवर सुरक्षा देताना असे बलात्कार आणि हत्या डॉक्टरांवरच व्हायला अस लागले असे प्रकार सेवा देणारे डॉक्टरांवर हत्या आणि बलात्कार व्हायला लागले तर कसे चालायचे असे सरकाराकडे लोकांनी प्रश्न मांडले आहेत रिपोर्ट न्यूज जंक्शन टीवी नाला सुपारा में आज हम लोगों ने अपने दवाखाने सबने बंद किए हैं हॉस्पिटल में सब ओपीडी सर्विसेज वगैरह हम लोगों ने बंद किए हैं इमरजेंसी सर्विस चालू रखे हैं क्योंकि हम लोग पब्लिक अगेंस्ट नहीं है बट हमें इसके लिए विरोध प्रदर्शन करना है क्योंकि वहां पे जो घटना हुई बहुत ही बुरी घटना हुई है एक लेडी के साथ में आज के डेट में नीट निकालना पढ़ाई करना और पढ़ाई करने के बाद में नाइट में फीमेलों का ड्यूटी करना परिवार के लिए सबके लिए फीमेल के लिए बहुत बड़ी बात होती है और वहां पे जाके वो सुरक्षित नहीं रहती हैं ये हमारे लिए बहुत बुरी घटना है हर एक हॉस्पिटल में पुलिस की व्यवस्था होती है वहां पे एक पुलिस की टीम रहती है और वहां पे उनको प्रोटेक्शन मिलना चाहिए सिर्फ हम सरकार से ये मांग रखते हैं कि वहां की जो पुलिस टीम होती है और नाइट में जो फीमेल स्टाफ काम करते हैं उनका ध्यान रखा जाए और उनके उनके पीछे ये लोग खड़े रहे उनको मतलब पता होना चाहिए कि कहाँ पे ड्यूटी पे हैं और उनको हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं सब कुछ होने के बाद में पुलिस अगर आती भी है तो वो बाद में फिर लिपापोती होने लगता है फिर बाद में वहाँ पे आपने अभी देखा है सबूतों को मिटाने की प्रयास किए जा रहे हैं पॉलिटिकल और तरह तरह के एंगल से उस चीज़ों को प्रभावित किया जाता है जो कल्प्रिट होता है उसके ऊपर उनको तकलीफ होती है बाद में हाथ में कुछ मिलता नहीं है तो उनको ना प्रोटेक्शन मिलना बहुत जरूरी है क्योंकि जिस तरह फेवर में मॉब जमा होने के लिए कि इसमें कुछ ज्यादा लोग इन्वॉल्व हैं और वो लोग स्ट्रांग लोग थे तो क्या होता है सर किसी भी घटना पर जो स्ट्रांग होता है जो ताकतवर रहता है उसकी जिसकी लाठी उसकी मैस वाली बात हो जाती है एक फीमेल जो रहती है वहां पर सिर्फ काम करने के लिए आते वो वहां पे मॉब जमा नहीं कर सकते है लेकिन जो बाकी दूसरे तत्व तो होते हैं वो मॉब जमा करने के लिए सक्षम होते हैं क्योंकि वो लोग पब्लिक पब्लिक से ही होते हैं डॉक्टर तो अपने आते हैं घर से निकलते हैं काम करते हैं अपने घर पे जाते हैं तो उनके साथ में वो लोग तो खड़े नहीं रहे उस यहाँ के जो लोकल पब्लिक होती है वहां जो पुलिस का प्रोटेक्शन होता है और वहाँ के बाकी जो लोग होते हैं उनका भी जिम्मेदारी है क्योंकि अब यहाँ से तो हम विरोध प्रदर्शन करके उसको रोक तो नहीं सकते जो वहाँ की लोकल बॉडी है और जो सिस्टम है राज्य सरकार है वहां का पुलिस है वहां के जो सिस्टम है उनको काम करना चाहिए